मौसम बदल रहा है और धीरे धीरे सर्दी की दस्तक भी सुनाई दे रही है। ऐसे में जरा सी भी असावधानी हमें और खासकर बच्चों को कई रोगों का शिकार बना सकती है, जिनमें सर्दी खांसी बहुत ही कॉमन है। तो आइए जानते हैं इसे रोकने का बहुत ही घरेलू और सरल उपाय। यदि बच्चों की सर्दी खांसी ठीक नहीं हो रही है तो आप अदरक का रस निकालकर उसमें शहद की 2 बूंदें डालकर अपने बच्चों को पिला सकते हैं। इसमें बच्चों को जल्द आराम मिलेगा। ब्यूरो रिपोर्ट, डायनामाइट न्यूज, नई दिल्ली।